देखो, दिन भर धूप गर्मी और रात को बारिश, मतलब कुछ भी। देख रहे हैं बारिश होने लगी बिना मौसम के। मेरे यहाँ यही हो रहा है, रोज बारिश हो रही। भगवान जैसे भूल ही गए हैं कि नहीं, सावन से कुछ आगे निकल चुके हैं। इनको पता ही नहीं है, अभी सावन ही चल रहा है। तो अभी हो रही है यहाँ पे बारिश। मेरे यहाँ देखा। अच्छा, आपके यहाँ हो रही है बारिश और किस किस के यहाँ हो रही है, बताओ जल्दी से।